ओरिएंट बेल टाइल्स स्टूडियो से आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज। नमस्कार, सुबह के 6 बज रहे हैं। मैं हूं आपके साथ प्रीति चौहान। सुप्रभात। और शुरुआत करेंगे एबीपी रिपोर्ट की, और शुरुआत बड़ी खबर के साथ करते हैं जो कि इजराइल से आ रही है। इजराइल में हमास जंग को लेकर के अब तक की सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। गजा में शांति योजना से ठीक पहले चरण के लिए इजराइल हमास सहमत हो गए हैं। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको दे दे, गजा में शांति योजना के पहले चरण के लिए इजराइल और हमास, ये दोनों ही ग्रुप अब सहमत हो गए। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐतिहासिक घोषणा करते हुए कहा कि इजराइल और हमास ने उनके शांति प्रस्ताव के पहले चरण पर सहमति जता दी है। ट्रंप ने इसे मुस्लिम देशों इजराइल अमेरिका के लिए एक महान दिन बता दिया है। ट्रंप ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट से पोस्ट करते हुए कहा, इसका मतलब यहाँ ये होता है कि सभी बंधकों को बहुत ही जल्द अब रिहा कर दिया जाएगा और इजराइल अपनी सेना को एक सहमति निर्धारित रेखा तक वापस बुलाएगा। ये एक मजबूत, टिकाऊ और स्थायी शांति की दिशा में पहला कदम होगा। आपको बता दें, इससे पहले भी ट्रंप ने दोनों, हमास और इजराइल, इन दोनों से रिक्वेस्ट किया था। उनको कहा था कि आप एक बार सोचिए, युद्ध पर विराम लगाने की सोचिए और साथ ही जो बंधक हैं कम से कम उनको तो रिहा किया जाए। लेकिन दोनों ही बार बार बात पर आते थे, लेकिन कभी भी जो बंधक है उनको इस तरह से रिहा नहीं किया। लेकिन इस वक्त की जो बड़ी खबर है वो ये बता दें, अब मुहर लगा दी है डोनाल्ड ट्रंप ने, राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने। वो कह रहे हैं कि अब जो हमास के पास जो बंधक है उनको, जो हमास है वो छोड़ेगा, उनको रिलीज करेगा और साथ ही इजराइल भी जो है, जो अपनी सेना है उसको एक निर्धारित रेखा तक लेके जाएगा, वापस बुलाएगा। और चलिए इसी के साथ एक और बड़ी खबर आपको बता दें उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश के कानपुर में 2 स्कूटी में जोरदार धमाके की खबर है। ये धमाका इतना जोरदार था कि दुकान के भीतर रखा सामान बाहर आके गिर गया। एक दुकान में खिलौने रखे थे जो कि धमाके के बाद सड़क पर बिखरे हुए हालात में मिले। बिसाती बाजार में हुए इस धमाके का एक सीसीटीवी वीडियो भी अब सामने आ गया, जिसमें विस्फोट के बाद पूरा इलाका थर्रा उठा। धमाके के बाद खिलौने की पूरी दुकान तहस नहस हो गई है। स्थानीय दुकानों ने बताया कि धमाके की आवाज 1 से 1.5 किलोमीटर तक सुनी जा सकती थी। इस धमाके में 8 लोग बुरी तरह से झुलस गए। इतना ही नहीं, जहां धमाका हुआ वहां उसके पास में मरकज मस्जिद भी मौजूद। वहीं पुलिस ने इस मामले में 6 लोगों को फिलहाल हिरासत में लिया है। लेकिन बड़ी खबर ये कि आखिर स्कूटी के पास ये धमाका करवाया किसने और स्कूटी में जो है वो ब्लास्ट हुआ कैसे। 4 तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। स्कूटी में जो जोरदार धमाका हुआ, उसके बाद देखिए स्कूटी के परखच्चे उड़ गए, उसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। दूसरी तस्वीर देखिए, धमाके का सीसीटीवी वीडियो भी अब सामने आ गया, क्योंकि उस इलाके में वहां पर जहां पर ये धमाका हुआ वहां पर सीसीटीवी कैमरा मौजूद था। और उसके बाद जब पुलिस वहां पहुंची, फॉरेंसिक टीम वहां पहुंची, तब सीसीटीवी कैमरे को खंगाला गया और उसके बाद जो वीडियो सामने आया वो आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। तीसरी तस्वीर भी देखिए और साथ ही चौथी तस्वीर में भी घायलों को किस कदर अस्पताल में आनन फानन में पहुंचाया गया, उसकी तस्वीर। एक धमाका हुआ, हम अपनी शॉप पे बैठे हुए थे, एक धमाका हुआ, एकदम से घबरा गए। दुकान के बाहर देखा, कुछ समझ में नहीं आया, समझ में आया कोई बिल्डिंग गिरी है या कुछ हुआ है, बस इतना ही समझ में आया। जिस तरह से धमाका हुआ, डर एक कहीं देखने, एक हो गया, आप बता रहे हैं पूरे इलाका धुएं से। धमाका कभी सुना ही नहीं है हम लोगों ने, इतना जीवन हो गया, ऐसा धमाका कभी सुना ही नहीं है। धमाका तेज़ हुआ, कुछ अंधेरा हो गया, कुछ सब कुछ समझ में नहीं आया क्या हुआ, कहाँ से हुआ, किधर धमाका हुआ। ये बिल्डिंग भी जर्जर है, हम लोग समझे बिल्डिंग गिर गई या कुछ हिस्सा गिर गया, कुछ समझ में ही नहीं आया। 15-20 मिनट बाद कुछ समझ में आया तो इधर से भगदड़ की आवाज़ आई, लाइट चली गई थी। उसके बाद इसके पास अंधेरा सब छाया रहा। इतनी देर में कौन घायल हुआ, कौन क्या हुआ, सब इधर जिसके हाथ जो लगा वो लेके पहुंच गए घायलों को अस्पताल। कौन से अस्पताल लेके गए, शासन को मालूम या घर वालों को मालूम। कानपुर के बिसाती बाजार में सब कुछ सामान्य था, लेकिन अचानक यहाँ धमाका होता है और जो सामान्य था वो असामान्य हो जाता है। पूरी गली, हम आपको ये पूरा क्षेत्र दिखा रहे हैं। अब देखिए, पहले ये पूरा क्षेत्र देखिए, यहाँ पर अभी पुलिस ने दुकानों को खुलवाया था और दुकानों से ये सामान बरामद हुए हैं, ये पटाखे बरामद हुए हैं। और आप देखिए ये सामने, अब पुलिस पूरे इलाके में जांच अभियान चला रही है। संदिग्ध लोगों को उठाया भी गया है, लगभग 6 की संख्या में जो संदिग्ध हैं उनको हिरासत में लिया गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है। और जो हम आपको जगह दिखा रहे हैं इस क्षेत्र में, ये पूरा इलाका जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस इलाके में स्कूटी खड़ी थी और अचानक स्कूटी में धमाका होता है और इस धमाके के बाद इस पूरे क्षेत्र की जो गली होती है वो धुएं से भर जाती है। जो स्थानीय लोग हैं, जो उस वक्त यहाँ मौजूद होते हैं,
वो अवाक हो जाते हैं कि आखिर हुआ क्या। यहाँ पर चीख पुकार मच जाती है, अफरा तफरी मच जाती है। जो घायल होते हैं उन्हें लोग अस्पताल लेकर भाग रहे होते हैं। और जो प्रथम दृष्टया ये सूचना आई है कि इस ब्लास्ट में पटाखे का बारूद, पटाखा इसमें सामने आया है और पूरे क्षेत्र में पटाखों के अवैध भंडारण की भी सूचना है, जिस पर पुलिस अपना काम कर रही है। कैमरामैन फैजल पठान के साथ नीतीश कुमार पांडे, एबीपी न्यूज़, कानपुर। तो पुलिस अपना काम तो कर रही है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि आखिर त्योहारों के इस मौसम में किसने कानपुर को दहलाने की साजिश की है। कानपुर में हुए इस धमाके के बाद पुलिस एक्शन में आ गई। पुलिस के मुताबिक ये धमाका तकरीबन शाम के 7:15 के आसपास की। इसके तुरंत ही बाद पुलिस ने जांच शुरू कर दी। पुलिस ने इस मामले में 6 लोगों को हिरासत में ले लिया। इसके साथ ही कानपुर के बिसाती बाजार इलाके में भारी पुलिस बल को तैनात भी कर दिया गया। आपको बता दें, इसके साथ ही फॉरेंसिक की टीम भी घटनास्थल पर पहुंच गई और विस्फोट के कारणों का जांच करने लगी है। यूपी एटीएस, बीडीएस, एफएसएल और साथ ही तमाम ये टीमें जो है मौके पर पहुंची और विस्फोट के प्रकार का पता लगाने में जुट गई। अधिकारियों ने बताया कि जांच के पूरा होने के बाद ही विस्फोट के असली कारण का खुलासा हो पाएगा। सुरक्षा बढ़ा दी गई है, आसपास के लोगों से सतर्क रहने को कह दिया गया है। इतना ही नहीं, दोनों ही स्कूटी मालिकों के नाम का भी पता लगा दिया गया है। एक स्कूटी अश्विनी कुमार के नाम से है, तो वहीं दूसरी स्कूटी विजेंद्र प्रसाद रस्तोगी के नाम पर बताया जा रहा है। लोगों ने यहाँ पर अब छापेमारी करना शुरू किया है। जो जहाँ पर ब्लास्ट हुआ था ठीक उसके बगल वाली दुकान में काफ़ी मात्रा में पटाखे मिले हैं। 17-18 दुकानें हम लोगों ने और चेक करेंगे, उसमें भी सरप्राइजिंगली काफ़ी बड़े ऐसे हमें पटाखे ऐसे मिले हैं जो कि टोटली इलीगल है और उनके खिलाफ अब कार्रवाई की जा रही है। कई लोग हिरासत में लिए गए हैं, पूछताछ की जाएगी और स्ट्रिक्ट एक्शन किया जाएगा। और देखिए, कई सारे सवाल हैं क्योंकि अभी त्योहारी सीजन है और ऐसे में इतना बड़ा धमाका हो जाता है। स्कूटी मालिक का तो पता लगा लिया गया है, लेकिन 6 लोगों को फिलहाल हिरासत में ले लिया गया। पूछताछ जारी है। पुलिस भी कह रही है कि छानबीन के बाद और पूछताछ की तमाम जो प्रक्रिया है वो कर लेने के बाद ही वो किसी निष्कर्ष पर पहुंच पाएंगे और बयान दे पाएंगे। आपको बता दें, तमाम जो बड़ी टीमें हैं, जो एजेंसियां हैं जांच की, फॉरेंसिक टीम, वो वहां पर पहुंच गई हैं, लेकिन फिलहाल जांच अभी आपको बता दें शुरुआती जो दौर है वहीं तक है, शुरुआती चरण में। कानपुर का बिसाती बाजार इलाका भीड़ भाड़ वाला इलाका और अचानक उस इलाके में ब्लास्ट होता है। उस हादसे के जो सबूत हैं ये स्कूटी बयां कर रही है। देखिए, इस स्कूटी का जो ऊपरी हिस्सा है उसके परखच्चे उड़ गए हैं। खास तौर पे ये डिग्गी वाला हिस्सा आपको हम दिखाते हैं। आमतौर पे जब आप स्कूटी देख रहे होंगे तो ये जो हिस्सा होता है यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए, ये जो हिस्सा होता है यहाँ पर सामान को रखने का यहाँ पर इंतज़ाम होता है और आप देखिए ये पूरा हिस्सा क्षतिग्रस्त हो चुका है। इसके अलावा अगर बात करें तो आगे का हिस्सा, ये देखिए, ये स्कूटी का ऊपर वाला हिस्सा ये भी पूरी तरह से क्षतिग्रस्त और आगे का हिस्सा पूरी तरह से आपको ये टूटा हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा दूसरी स्कूटी, ये देखिए, इस स्कूटी के पूरे परखच्चे उड़ गए हैं। आगे से ये स्कूटी पूरी तरह से साफ हो चुकी है और इसका जो नंबर प्लेट है ये देखिए, UP 78DR4392 ये नंबर है और पुलिस अब इस नंबर का सहारा लेकर इस स्कूटी के मालिक की तलाश कर रही है। ये जानने का प्रयास कर रही है कि आखिर इस स्कूटी की डिग्गी में तो कुछ ऐसा नहीं था कि जो इस हादसे का कारण बना। और ये दोनों स्कूटी अब थाने में खड़ी की गई है और इस स्कूटी को आधार बनाकर पुलिस अपनी जांच को भी आगे बढ़ा रही है। कैमरामैन फैजल पठान के साथ नीतीश कुमार पांडे, एबीपी न्यूज़, कानपुर। तो ये बड़ी खबर तो हम आपको कानपुर से दिखा रहे थे, लेकिन अब कुछ तस्वीरें आपको दिखाएंगे जो डरा देने वाली और सावधान करने वाली है। दिल्ली की 30 हजारी कोर्ट में ड्यूटी के दौरान दिल्ली पुलिस के एक ASI की अचानक हार्ट अटैक से मौत की खबर है। आनंद फानन में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन तब तक उनकी जान जा चुकी थी। देखिए, कंधे पर बैग लिए ASI अरविंद ओझा मुस्कुराते हुए अंदर आए और कुर्सी पर बैठे अपने साथी से हाथ मिलाया। शायद ड्यूटी खत्म होने के बाद खुशी खुशी घर जा रहे थे, लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि कुछ ही पलों में मौत उनका इंतजार कर रही थी। अरविंद जैसे ही ऊपर जाने के लिए एक्सीलेटर पर पैर रखने वाले ही थे कि उसी पल उनका बैलेंस बिगड़ गया। वो थोड़ा झुके और उसके बाद अचानक से फर्श पर गिर पड़े। मोबाइल हाथ से छूट गया और कंधे पर रखा बैग वहीं रह गया। ये देख उनके साथी उनकी तरफ मदद के लिए बढ़े।
किसी ने हाथ मला तो किसी ने उठाने की कोशिश की, लेकिन तब तक अरविंद हमेशा के लिए इस दुनिया का साथ छोड़ चुके थे। अरविंद ओझा दिल्ली पुलिस के सिक्योरिटी विंग में तैनात थे और कोर्ट में उनकी ड्यूटी चल रही थी। और देखिए, आजकल गाड़ियों में हाईटेक एक हेडलाइट लगाई जाती है। आपको बता दें, ऐसी हेडलाइट्स इस वजह से भी लगाई जा रही हैं ताकि रात के अंधेरे में गाड़ी चलाने वाले लोगों को साफ साफ नजर आए। देखिए खास रिपोर्ट। लेकिन मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर में इस कार वाले को ऐसी हेडलाइट लगवाने का भी कोई फायदा नहीं हुआ। इतनी हाई बीम की हेडलाइट जलाने के बावजूद इस कार वाले ने एक बाइक वाले को टक्कर मार दी। टक्कर के बाद कार वाले ने बैक गियर लगाया और जब लोगों ने उसे रोकने की कोशिश की तो तेज रफ्तार में भाग निकला। जिस शख्स को कार वाले ने टक्कर मारी वो एएसआई था जो ड्यूटी से लौट रहा था। हालांकि अब पुलिस ने इस कार चालक कुणाल शर्मा के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया और उसकी तलाश की जा रही है। और राजस्थान के राजसमंद में बेखौफ बदमाशों ने जमकर तांडव मचाया है। थार सवार बदमाशों ने पहले हथियार दिखाकर पुलिस को डराया, धमकाया, फिर उन पर गाड़ी चढ़ाने की भी कोशिश की। देखिए। और पुलिस वालों को चकमा देकर थार सवार बदमाश वहां से फरार हो गए। ये घटना देलवाड़ा टोल प्लाजा की है, जहां पुलिस ने थार में बैठे बदमाशों को घेर लिया, लेकिन बदमाशों ने टोल बैरियर को तोड़ दिया और वहां से भागने लगे। हाथ में पिस्तौल लिए पुलिस वालों ने भी उनका पीछा किया। पुलिस के इशारे पर एक टोल कर्मचारी ने आगे बैरिकेड लगा दिया ताकि थार को रोका जा सके, लेकिन बदमाशों ने आगे चल रही गाड़ी को भी धक्का देते हुए बैरिकेड को गिरा दिया। पुलिस ने बदमाशों पर फायरिंग भी की, लेकिन वो भागने में सफल रहे। वहीं एबीपी रिपोर्ट में अगली रिपोर्ट मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश के देवास में एक चलते ट्रक में अचानक आग लग जाती है। आपको बता दें, गनीमत रही कि ड्राइवर चलती बस से कूद गया, नहीं तो एक बड़ा हादसा हो सकता था। देखिए। लेकिन एक बार के लिए तो ड्राइवर ने भी अपनी जान की परवाह नहीं की और जलते ट्रक में रिवर्स गियर लगा दिया। ट्रक धधक रहा था और ड्राइवर ट्रक को बैक कर रहा था। ये देखकर वहां पर मौजूद लोग भी इस मंजर को देखकर हैरान रह गए। लेकिन जैसे ही आग बढ़ी तो ड्राइवर ने भी उतरने में ही अपनी भलाई समझी, क्योंकि चंद मिनटों में ट्रक आग के गोले में बदल गया। किसी ने फायर ब्रिगेड को फोन किया, लेकिन तब तक दमकल पहुंचती तब तक ट्रक पर रखा माल जलकर राख हो चुका था। जहरीले कफ सिरप कोल्ड ड्रिप से देश में अब तक 20 बच्चों की जान जा चुकी है। आपको बता दें, इसे लेकर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भारत सरकार से स्पष्टीकरण मांग लिया है। क्या इन दवाओं का किसी दूसरे देश में भी निर्यात किया गया है या नहीं, ये पूछा गया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से भारत से स्पष्टीकरण मांगा गया है कि क्या आपने ये जो कफ सिरप है इसका निर्यात किसी दूसरे देश में भी किया है। WHO ने कहा कि वो कोल्ड ड्रिप सिरप के लिए वर्ल्ड मेडिकल प्रोडक्ट अलर्ट की जरूरत पर गौर करेगा। इस दवा से कई बच्चों की मौत की रिपोर्ट्स के बाद देश के कई राज्यों में इस दवा को बैन कर दिया गया है। और चलिए एक और बड़ी खबर आपको बता दें जो कि मध्य प्रदेश से आ रही है। मध्य प्रदेश में जहरीली कफ सिरप से बच्चों की मौत मामले में आरोपी रंगनाथन गोविंदन पर 20,000 रुपए का इनाम घोषित कर दिया गया। आरोप है कि वो श्रीसन फार्मा कंपनी से जुड़ा हुआ था, अभी फरार चल रहा है। आपको बता दें, आरोपी की गिरफ्तारी के लिए SIT टीम गठित कर दी गई है। तो ये वही चेहरा है, आपको बता दें, रंगनाथन गोविंदन, जिस पर 20,000 रुपए का इनाम घोषित किया गया है। और एक और बड़ी खबर आपको बता दें, छिंदवाड़ा से। छिंदवाड़ा में जहरीली कफ सिरप कोल्ड ड्रिप पीने से मासूमों की मौत के बाद अब जिला प्रशासन ने मेडिकल स्टोर्स पर कार्रवाई की है। कार्रवाई के विरोध में मेडिकल स्टोर्स हड़ताल पर चले गए हैं। आपको बता दें, जिला औषधि विक्रेता संघ ने ऐलान किया है कि जब तक उनकी मांगें नहीं मानी जाएगी तब तक वो हड़ताल पर ही रहेंगे। छिंदवाड़ा में जिला प्रशासन ने कई मेडिकल स्टोर्स को नोटिस भेजा था। मेडिकल स्टोर्स चलाने वालों ने आरोप लगाया उन्हें परेशान किया जा रहा है। इनमें से उनकी गलती नहीं है, उन्हें कफ सिरप बनाने वालों की गलती है और उन पर ही ये दोष मढ़ना चाहिए। इसीलिए फिलहाल उन जो दुकानदार हैं वो वहां से चले गए हैं। हमारे पूरे जिले की दुकानें बंद रहेगी और जो कार्रवाई हम पर हो रही है तो हम शासन प्रशासन से ये उम्मीद करते हैं कि वो कार्रवाई बड़े लेवल पे वहाँ जो कंपनियाँ और जो क्वालिटी कंट्रोल या फिर वो होता है उस पर करें, हम पर कार्रवाई ना करें। इसमें गलती केमिस्ट साथियों की नहीं है, इसमें गलती कंपनी की है और सरकार की है।
सरकार इस पर कठोर कदम उठाए और कंपनियों पर कार्रवाई करे, ना कि आम केमिस्ट पर। पल्ला झाड़ लेना यहाँ बहुत आसान है और जिस तरीके से दुकानदार कह रहे हैं कि जो फार्मासिस्ट हैं उनकी कोई गलती नहीं है, दवा कंपनियों की गलती है। हालांकि जांच अभी चल रही। आगे बढ़ेंगे, एक और बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली को पानी की समस्या से अब छुटकारा मिलने वाला है। गृह मंत्री अमित शाह करोड़ों की सौगात देने वाले हैं दिल्ली वासियों को। 1816 करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण आज करेंगे। दिल्ली की मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता भी साथ मौजूद रहेंगी। यमुना नदी को प्रदूषण से मुक्ति मिलेगी। सीवरेज नेटवर्क को अब बेहतर किया जाएगा। इससे कुछ दिनों पहले ही आपने देखा होगा, यमुना का दौरा करते दिल्ली की मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता देखी गई थी। बड़ी खबर की ओर रुख करेंगे। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में भारतीय सेना के 2 जवान लापता हो गए हैं। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में भारतीय सेना के 2 जवान लापता हैं। दोनों ही कमांडोज अपने साथियों के साथ एक ऑपरेशन के लिए जंगल में गए थे, सर्च ऑपरेशन चला रहे थे। उसी दौरान बर्फीला तूफान आने के बाद दोनों कमांडो लापता हैं। सुरक्षा अधिकारियों के मुताबिक अर्धसैनिक बलों के ये 2 जवान अनंतनाग के गोडेले कोकरनाग इलाके में लापता हो गए, जहां से उनकी तलाशी की जा रही है। तलाशी अभियान का हिस्सा ये थे और ये इलाका अत्यधिक पहाड़ी है और जम्मू क्षेत्र के डोडा किश्तवाड़ इलाके के बेहद ही करीब माना जाता है। लेकिन सेना ने उन्हें ढूंढने के लिए सर्च ऑपरेशन तेज कर दिया है। ये अभियान आपको बता दें, पीर पांजाल वर्तमान के दक्षिण में तैनात सेना के जवानों के साथ मिलकर चलाया जा रहा है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त के मैं आपको जम्मू कश्मीर से देने, अनंतनाग के इलाके में 2 कमांडोज हमारे लापता हो गए हैं। गहरा जो तूफान है बर्फीला वहां पर आया हुआ था और दोनों ही कमांडोज वहां पर सर्च ऑपरेशन चला रहे थे, लेकिन फिलहाल उनका जो पता है वो नहीं मिल पा रहा है। दोनों ही लापता हैं। और प्रेमानंद महाराज की बीमारी की अटकलों के बीच यूपी के वृंदावन से आपको ऐसी तस्वीर दिखाते हैं जिसे जिसने भी देखा होगा वो भी एक पल के लिए भावुक हो गया होगा, क्योंकि प्रेमानंद महाराज से मिलने उनके गुरु शरणानंद जी महाराज आए थे। देखिए, केली कुंज आश्रम पहुंचकर गुरु ने जैसे ही द्वार पर अपने चरण रखे, प्रेमानंद महाराज साक्षात दंडवत हो गए। कलयुग में गुरु भक्ति की ऐसी तस्वीरें शायद ही पहले किसी ने देखी हो। अपने सामने गुरु को देखकर प्रेमानंद महाराज की अश्रुधारा बह गई। शिष्यों ने उठाया तो प्रेमानंद गुरु का आलिंगन कर फूट फूट कर रोने लगे। गुरु शिष्य का ऐसा मिलन देखकर वहां पर मौजूद भक्तगण भी कुछ देर के लिए खुद को संभाल नहीं पाए। कुछ पल के लिए माहौल बेहद भावुक हो गया। दोनों के पास आज शब्द नहीं, आंखों में सिर्फ आंसू थे। गुरु ने गले लगाया, गालों को सहलाया और प्यार से अपने प्यारे शिष्य प्रेमानंद के आंसू पूछे। आज गुरु शिष्य के बीच वर्षों बाद मिलन हुआ था। प्रेमानंद ने भी गुरु के चरण पखारे, उनको धोया और अपने ही अंगूछे से उनके पैर पूछे। थोड़ी देर बाद वैदिक मंत्रोच्चार हुआ और गुरु वंदना होने लगी। प्रेमानंद महाराज ने पैरों पर फूलों का हार चढ़ाया और उसके बाद आरती हुई। दरअसल गुरु शरणानंद जी महाराज कई दिनों से प्रेमानंद के बिगड़े स्वास्थ्य को लेकर चिंतित थे, लेकिन आज दोनों की मुलाकात देखकर सारी अटकलों पर विराम लग गया। और प्रधानमंत्री मोदी ने 26/11 मुंबई हमले को लेकर कांग्रेस को अब घेरा है। आपको बता दें, इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी ने पूर्व गृह मंत्री पी चिदंबरम के उस इंटरव्यू को आधार बनाया है जो पी चिदंबरम ने एबीपी न्यूज को दिया था। सुनिए। पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस को ये बताना ही होगा कि आखिर किस विदेशी नेता के दबाव में पाकिस्तान पर हमला नहीं किया गया। उस कांग्रेस नेता की माने तो किसी दूसरे देश के दबाव के कारण तब कांग्रेस सरकार ने भारत की सेनाओं को पाकिस्तान पर हमला करने से रोक दिया था। कांग्रेस को यह बताना होगा कि वो कौन था जिसने विदेशी दबाव में फैसला लिया, जिसने मुंबई की देश की भावना से खिलवाड़ किया, और देश को ये जानने का हक है। दरअसल पी चिदंबरम ने खुलासा किया था कि 26/11 अटैक के बाद भारत पलटवार के बारे में सोच रहा था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Conclusion was largely influenced by the NEA and the IFS that
we should not physically react to the situation, but we should employ diplomatic means. That was the conclusion at that time, and I was told that चिदम्बरम ने यह भी कहा था कि उस समय युद्ध न करने के लिए पूरी दुनिया दिल्ली में उमड़ पड़ी थी। इसके लिए उन्होंने तत्कालीन अमेरिकी विदेश मंत्री का भी उदाहरण दिया था। और चलिए एक बड़ी खबर का रुख करेंगे जो कि मुंबई से आ रही है। मुंबई में बेकाबू हुई तेज रफ्तार पोर्शे की स्पोर्ट्स कार वेस्टर्न एक्सप्रेसवे पर डिवाइडर से ये कार जो है वो टकरा गई है। भीषण टक्कर के बाद कार के परखच्चे उड़ गए। हादसे में कार चालक बुरी तरह से जख्मी हो गया। कार चालक को अस्पताल में फिलहाल भर्ती करवाया गया है। तो आपको बता दें पोर्शे कार एक बार फिर से सुर्खियों में है और बड़ी खबर इस वक्त मुंबई से पोर्शे कार को लेकर के आ रही है। डिवाइडर से जाकर के ये कार जो है वो टकरा जाती है। कहा जाता है स्पीड जो है बहुत ज्यादा थी इस कार की और मुंबई के वेस्टर्न एक्सप्रेसवे पर डिवाइडर से जो कार है वो टकरा जाती है। भीषण टक्कर के बाद इस कार के परखच्चे उड़ जाते हैं। हादसे में जो कार सवार था, जो कार चला रहा था, बुरी तरह से जख्मी हो गया है। और चलिए एक और बड़ी खबर आपको बता दें, चिराग पासवान ने इमरजेंसी बैठक बुलाई है। सीट बंटवारे को लेकर के हलचल के बीच इस आपात बैठक को बुलाया गया है। चुनाव प्रभारी अरुण भारती की अध्यक्षता में ये बैठक की जाएगी। चिराग पासवान 36 सीटों की मांग कर रहे हैं। आपको बता दें इससे पहले चिराग पासवान 40 सीटों की मांग कर रहे थे लेकिन बात नहीं बनी। उसके बाद चिराग पासवान ने अब 36 सीटों की मांग रखी है। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर है। पटना में सुबह 10 बजे ये बड़ी बैठक होने जा रही है। और इसी के साथ बिहार में एनडीए के भीतर सीट बंटवारे को लेकर के भारी घमासान मचा हुआ। आपको बता दें सूत्र यहां बता रहे हैं कि बीजेपी और जदयू चिराग को 22 से ज्यादा सीटें देने को तैयार ही नहीं है। और इसी बीच आज चिराग पासवान ने पार्टी की आपात बैठक भी बुला ली, जिसमें से कोई भी बड़ा ऐलान वहां से हो सकता है। देखिए सूत्र बता रहे हैं कि चिराग पासवान की पार्टी ने साफ कर दिया है कि वो राज्यसभा की सीट नहीं चाहती है। इसके बदले उसे कम से कम 36 सीटें दी जाएं। कल ही चिराग पासवान ने अरुण भारती को चुनाव प्रभारी बनाकर इशारा कर दिया था कि अब उनकी जगह अरुण भारती ही धर्मेंद्र प्रधान और विनोद तावड़े से बात करेंगे। इस बीच चिराग ने अपने पिता रामविलास पासवान की पुण्यतिथि पर सोशल मीडिया पर लिखा, पापा हमेशा कहा करते थे जीना है तो मरना सीखो, कदम कदम पर लड़ना सीखो। हालांकि चिराग पासवान ने यह भी कहा कि बातचीत अच्छी चल रही है और सही समय पर सही फैसला ले लिया जाएगा। और बीजेपी जदयू का सरदर्द सिर्फ चिराग पासवान ही नहीं बल्कि जीतन राम मांझी भी हैं। जीतन राम मांझी ने कहा है कि सीट बंटवारे के मुद्दे पर उनकी पार्टी अपमानित महसूस कर रही। देखिए वैसे तो मांझी एनडीए के साथ रहने की बात कह रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर वो जो लिख रहे हैं उसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। जीतन राम मांझी ने एक कविता के जरिए कहा, हो न्याय अगर तो आधा हो, यदि उसमें भी कोई बाधा हो तो दे दो केवल 15 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। यहाँ 15 ग्राम का मतलब 15 सीटों से निकाला जा रहा है, लेकिन जेडीयू और बीजेपी को ये डिमांड बहुत ज्यादा लग रही है। चिराग पासवान अपनी पार्टी के लिए 36 सीटें मांग रहे हैं। जीतन राम मांझी अपनी पार्टी के लिए 15 सीटें मांग रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा की डिमांड कम से कम 13 सीटों की है। यानी तीनों को अगर जोड़ दिया जाए तो सीटों की संख्या 64 हो जाएगी। ऐसे में बीजेपी और जेडीयू के लिए 180 से भी कम सीटें बचेंगी, जो इन दोनों पार्टियों को मंजूर नहीं। सीट बंटवारे की समस्या सुलझाने के लिए बीजेपी के बिहार चुनाव प्रभारी पटना पहुंच चुके हैं और मंथन भी जारी है। और इसी खबर को आगे बढ़ाते हुए एक और बड़ी खबर आपको बता दें, बिहार चुनाव से जुड़ी इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको दे दें। महागठबंधन के सीट शेयरिंग का फॉर्मूला लगभग तय हो चुका है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है, महागठबंधन के सीट शेयरिंग का जो फॉर्मूला है वो तय कर लिया गया है। 1-2 दिन के भीतर सीटों का ऐलान भी कर दिया जाएगा, ऐसा संभव है। आरजेडी को 118 सीटें संभव हैं, सूत्रों के हवाले से यह खबर है। कांग्रेस को वहीं 55 सीटें दी गई हैं, ये भी सूत्रों के हवाले से खबर है। लेफ्ट और वामपंथ की अगर हम बात करें तो 30 सीटें यहां पर लेफ्ट को दी गई हैं, ये भी सूत्रों के हवाले से खबर है। और मुकेश सहनी की पार्टी यानी कि वीआईपी को 35 सीटें दी जा रही हैं। और देखिए सीट बंटवारे का पेश महागठबंधन में भी फंसा हुआ है। सूत्र बता रहे हैं कि तेजस्वी यादव कांग्रेस को 55 से ज्यादा सीट देने को राजी नहीं है और वहीं कांग्रेस ने इस फॉर्मूले पर अपनी नई शर्त भी ऐड कर दी। देखिए महागठबंधन में सीट बंटवारे का जो फॉर्मूला तैयार हो रहा है
उसके मुताबिक आरजेडी 118 पर, कांग्रेस 55 पर, वीआईपी 35 पर और वाम दल 30 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है, जबकि पशुपति पारस को 3 और जेएमएम को 2 सीटें दी जा सकती हैं। वहीं कांग्रेस की शर्त ये है कि वो 55 सीटों पर तभी मानेगी जब उसे मजबूत सीटें मिलेंगी। उधर पशुपति पारस 3 सीटों पर संतुष्ट नहीं है और उन सभी सीटों पर प्रत्याशी उतारने का मन बना रहे हैं जहां से चिराग अपने प्रत्याशी खड़ा करेंगे। खबर तो ये भी है कि तेजस्वी खुद इस बार 2 विधानसभा सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं, जिसमें एक सीट राघोपुर, दूसरी मधुबनी की फुलपरास हो सकती है, जहां से कर्पूरी ठाकुर विधायक रह चुके हैं। कुल मिलाकर महागठबंधन में फॉर्मूला तैयार है और जल्द इसका ऐलान होने वाला है। और चलिए बिहार चुनाव को लेकर के ही एक और बड़ी खबर आपको बता दें। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर, प्रशांत किशोर की पार्टी जनसुराज आज उम्मीदवारों की पहली सूची जो है वो जारी करेगी। आपको बता दें 100 उम्मीदवारों की लिस्ट होगी। कई चौंकाने वाले नाम इसमें सामने आ सकते हैं। जैसा कि पहले भी प्रशांत किशोर ने कहा था कि हमारी जो पहली सूची होगी उसमें कई चौंकाने वाले नाम सामने आएंगे और ऐसे में आज प्रशांत किशोर की जो पार्टी है जनसुराज, उनके 100 उम्मीदवारों की जो पहली सूची है वो आने वाली है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, प्रधानमंत्री मोदी के महाराष्ट्र दौरे का आज दूसरा दिन होने वाला है। आपको बता दें मुंबई में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर से मुलाकात करेंगे प्रधानमंत्री। सीईओ फोरम में दोनों ही नेता शामिल होंगे और दोनों ही प्रधानमंत्री ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में भी हिस्सा लेंगे। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, प्रधानमंत्री 2 दिन के महाराष्ट्र के दौरे पर हैं और ऐसे में आज आपको बता दें ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर के साथ आज उनकी मुलाकात होने वाली है। साथ ही सीईओ फोरम में दोनों ही नेता शामिल होंगे और दोनों ही प्रधानमंत्री ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में भी आज हिस्सा लेंगे। और मुंबई को आज उसका दूसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट मिल गया है। आपको बता दें नवे मुंबई में बने इस एयरपोर्ट का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल उद्घाटन किया था। ये देश के सबसे आधुनिक एयरपोर्ट्स में से एक है। देखिए, दुनिया से मुंबई की कनेक्टिविटी और बेहतर करने के लिए बनाए गए इस एयरपोर्ट के डिजाइन में कमल का प्रतीक दिखा। उद्घाटन से पहले प्रधानमंत्री ने एयरपोर्ट का निरीक्षण करते हुए दिव्यांगों से भी मुलाकात की। एयरपोर्ट की खासियत जानने के बाद पीएम ने उसका उद्घाटन किया और अपने शासन में एयरपोर्ट की बढ़ती संख्या के बारे में बात की। साल 2014 में हमारे देश में सिर्फ 74 एयरपोर्ट थे। आज भारत में एयरपोर्ट की संख्या 160 को पार कर गई। इस एयरपोर्ट को किसान नेता डीबी पाटिल के नाम पर रखा गया। उन्होंने इलाके के किसानों को उनकी जमीन का सही मुआवजा और पुनर्वास के लिए काम किया था। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।